इस वीडियो में हम क्यूब के सारे कॉर्नर को फ्लिप करने वाले और देखने वाले क्यूब सॉल्व होता है या नहीं। सब लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। स्क्रैम्बल करने लगे। ये स्क्रैम्बल हो चुका है, टाइमर स्टार्ट करते हैं। ये क्यूब का एक कॉर्नर तो सॉल्व ही नहीं हो। सब्सक्राइब